त का हाल चाल तुहू लोग करत ह सरकारी एग्जाम के तैयारी और ऐसन प्रश्न देख के लागत है डर। तो सबसे पहले समझा फिर ट्रिक से उड़ावा। प्रथम 30 प्राकृतिक संख्या का योग कितना होगा। दोस्तों ये सवाल बहुत बार आता है तो इसके लिए ट्रिक है n+1/2। n का मतलब है ये प्राकृतिक संख्या। तो देखते हैं 30 गुणे 31/2। क्या करेंगे, इसको हम काट देंगे, आ जाएगा 15। फिर कर देते हैं 15 गुणे 31, आ जाएगा आपका 465। जय हो यूपी बिहार। चैनल सब्सक्राइब कैला हमार।